नमस्ते दोस्तों, मैं आशीष मौर्य। दोस्तों, ये है महिंद्रा 275 DI। दोस्तों, इसके गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है, तो यहाँ हम इसके गियर बॉक्स को खोलने वाले हैं। दोस्तों, इसके गियर बॉक्स से बहुत तेज़ आवाज़ आ रहा था और 4 नंबर लगाने में दिक्कत हो रहा था। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं, ये हमने इसका गियर टापा खोला हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, इस गियर को हम पीछे करेंगे, सभी गियर को पीछे करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। ये आप देख रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा प्ले है। इसके वजह से 4 नंबर लगाने में दिक्कत होगा। तो इसके लिए अब हम यहाँ आगे से इस टॉप पिनियन को निकालेंगे। दोस्तों, यहाँ ये कट बना होता है, इसे हम नीचे करेंगे तभी ये निकलेगा। अब यहाँ छोड़ दे के इस टॉप पिनियन को निकाल लेंगे। तो यहाँ ऐसे इसको निकाल लेंगे। और दोस्तों, यहाँ हमने टेल के तीनों बोल्ट को खोल लिया है, जिससे ये प्ले होने पर ये वाला दाता निकल जाएगा। अब इसको हम पूरा बाहर निकालेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये ऐसे बाहर निकलता है। ये बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएगा। तो ये हमारा पूरा टेल साथ में निकल जाएगा। अब दोस्तों, नीचे वाले गियर को चेक करेंगे। तो यहाँ नीचे वाला गियर सभी सही है, बेयरिंग भी सही है। नीचे का सिस्टम सब सही है। तो दोस्तों, यहाँ हम सभी गियर को निकाल लेंगे। तो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि इसमें हम क्या करने वाले हैं। तो यहाँ हम ऐसे सभी गियर को निकाल लेंगे। तो दोस्तों, ये आप जो देख रहे हैं, यहाँ पर ये ख़राब हो चुका है। दोस्तों, इसके गियर बॉक्स में आवाज़ आने का कारण ये इसका गियर टापा है। ये आप देख सकते हैं, ये सब जो शिफ्ट रॉड लगे हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा प्ले है। इस प्ले की वजह से ही इसमें आवाज़ आ रहा था। तो अब हम इसे पूरा खोलेंगे। तो यहाँ मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि इसमें क्यों इतना प्ले है। तो यहाँ 14 नंबर के 4 बोल्ट लगे हैं, चारों बोल्ट को खोल लेना है। और ये जो शिफ्ट रॉड है इसे निकाल देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये जो गोली लगा हुआ है, ये इसका जो बॉडी है वो कट गया है। यहाँ ये जो इसका बॉडी है ये कट गया है। तो इस वजह से गियर में आवाज़ आएगा। तो हमें इसे भी सही करना है। और इसका ये जो शिफ्ट रॉड है ये भी कट गया है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं इसे हम बनवाएंगे। तो ये हमने 2 नए नीडल बेयरिंग लिए हुए हैं। यहाँ ये जो ये क्विल गियर है इसी में ये बेयरिंग लगेगा। यहाँ दोनों साइड ऐसे बेयरिंग इसमें लगेगा। और ये टॉप पिनियन का बेयरिंग है, ये भी ख़राब हो चुका है।
ये आप देख सकते हैं नया बेरिंग लगाने पर भी बहुत ज़्यादा प्ले है। तो इस प्ले को ख़त्म करने के लिए इसे हमें बनवाना होगा। तो ये आप देख सकते हैं खराद पर हम इसको बनवा रहे हैं। तो यहाँ ये बन चुका है। तो ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सही हो चुका है। दोस्तों ये 6309 बैरिंग है, ये टॉप पिनियन का बैरिंग है, इसे हम नया लगा रहे हैं। और ये टेल का बैरिंग है, दोनों टेल का बैरिंग हम चेंज कर रहे हैं। यहाँ पर इसका नंबर लिखा हुआ है। इसमें छोटा बड़ा बैरिंग होता है और यहाँ इसका एमआरपी लिखा हुआ है। ये 3 बैरिंग इसमें हम बदल रहे हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं हमने क्विल गियर के जगह को बनवा दिया है और नया बैरिंग यहाँ हमने बैठवा दिया है। ये आप देख सकते हैं यहाँ ये अब बिल्कुल सही हो चुका है, इसमें प्ले नहीं है। और इस नीडल बैरिंग को हमने नया ले लिया है। ये आप देख सकते हैं ये पुराना वाला है। ये बैरिंग यहाँ पर लगता है और ऐसे ये मेन शाफ्ट यहाँ लगेगा। तो ये हमारा ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों अब हम इसके पूरे बॉडी को अच्छे से धुलाई करवा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं ये हमारा अच्छे से साफ़ हो रहा है। दोस्तों इसका गियर ऑयल भी हम चेंज कर रहे हैं, इसमें नया गियर ऑयल पड़ेगा। दोस्तों यहाँ हमारे सभी सामान जो है धुल चुके हैं। अब ये 6309 जो बैरिंग है हम इसके टॉप पिनियन में बैठाएंगे। इस बैरिंग को हम यहाँ ऐसे बैठाएंगे। बैरिंग बैठाने के बाद इस लॉक को लगा लेना है। और दोस्तों इसके बॉडी में ऑयल सील को लगाएंगे। यहाँ ऑयल सील को अच्छे से बैठा लेंगे, इसे बराबर रखना है। ये हमारा बराबर हो चुका है। और यहाँ ऐसे बैठा देंगे। दोस्तों इसके ऊपर भी एक लॉक लगा होता है, इसे भी लगा देंगे। यहाँ ऐसे लॉक को लगा लेना है। तो ये हमारा टॉप पिनियन बिल्कुल फिट हो चुका है। अब दोस्तों इसके टेल के बैरिंग को बैठाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक छोटा और एक बड़ा बैरिंग लगा होता है। यहाँ इसको ऐसे बैठा लेंगे सामने और यहाँ ऑयल देने के बाद इसे बैठाएंगे। यहाँ इस तरह से इसको लगाएंगे। इसके बीच में एक स्लिप था, उस स्लिप को लगाने के बाद बैरिंग को लगाकर अच्छे से बैठा देंगे। यहाँ बैरिंग अच्छे से बैठ चुका है। अब यहाँ इसके चकनट को लगाएंगे। चकनट लॉक को लगाकर अच्छे से लॉक कर देंगे।
तो दोस्तों ये हमारा मेन शाफ्ट टॉप पिनियन सब कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों अब मैं आगे का वीडियो आपको पार्ट 2 में दिखाऊंगा, तो आप पार्ट 2 को ज़रूर वॉच करिएगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।